बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद महमूद और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं शाहिद ऑफिशियल। क्योंकि वीडियो बना रहा हूँ लेकिन ये शोर ही इतना कर रहे हैं कि बस वीडियो ही नहीं बन रही। चले आप वीडियो देखें, फिर बाद में बात करते हैं। बहुत शोर कर रहे हैं। आज मौसम भी बड़ा अच्छा है, बारिश हुई है और बारिश भी बड़ी ज़्यादा हुई है। बड़े खुश हैं आज, इसलिए बोल भी रहे हैं, खेल भी रहे हैं। उड़कर कभी इधर जाते हैं कभी उधर। ये जी हमारा टर्टल है। ये कभी उड़ के इधर, कभी उड़ के उधर। ये सारी जाली खा गया जी। ये जितनी ये जाली लगी हुई थी सारी इसने काट दी। ये देखो, ये ऊपर भी वो ये सारी जाली इस टर्टल ने काटी है। सारी जाली इस टर्टल ने। जब वीडियो बनाता हूँ तो मोबाइल के पास आ जाता है। बड़ा शौक है इसको। ये देख, अब भी कोशिश कर रहा है कि मोबाइल के ऊपर बैठ जाए वहाँ का। आजा आजा। ये देखें जी, बाइट भी नहीं करते बिल्कुल। ये देखें जी, कंधे कंधे पे आके बैठ गया मेरे। देखें, ये देखें जी। ये लो, ये ले लो, खा लो खा लो खा लो खा लो।
सेब बड़े शौक से खाते हैं जी। सेब इनकी फेवरेट गज़ा है जी। ये देखिए कैसे बाइट कर, ये देखिए पूरा ही सेब पकड़ लिया उसने। अब ये देखें, अब ये खाएगा अकेला। ये देखें, ये अकेला ही पकड़ के सेब खा रहा है। ये देखें, अब एक पीस इसने पकड़ लिया है, अब एक ये पकड़ लेगा, ये खाएगा। ये सारा ही पकड़ लो सारा पकड़ लो, शाबाश, हाथ में पकड़ो, शाबाश, हाथ में पकड़ के खाते हैं। पकड़ लो। वो एक बोले बेकार। अब उसकी वो तोती बैठी है जी इसके साथ, जो इसकी ये, अब ये जाएगी इसके पास, ये जो बैठी है ना ये इसके पास जाएगी। तो फिर ये वाला जो है ना, ये वाला तोता, इसकी मादा है ये वो गई। देखें, अब ये दोनों मिलके खाएंगे। ये देखें, ये दोनों मिलके खाएंगे। ये तोता जो है खुद भी खाता है, इसको भी खिलाता है। ये देखें, उसको कुछ नहीं कह रहा। ये अकेला है, ये किसी को नहीं खाने देगा। ये दो लहदा, ये भी पेड़ है लेकिन खाने में पेड़ नहीं है। ये खाने के लिए ये लहदा, लेकिन वो जो पेड़ है ना ये वाला, ये खाते भी इकट्ठे ही हैं। ये देखें, बाकी ये सारे लहदा ही खाते हैं। चलें जी, आप वीडियो देखें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, कमेंट्स में बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी जी। चलें जी, अगली वीडियो तक इजाज़त दें जी। अल्लाह हाफिज़।